मैं डॉक्टर फुरकान आरिफ और आज की इस वीडियो में हम लोग कुछ बेसिक्स बातें डिस्कस करेंगे जो कि अगर आप ब्रीडिंग स्टार्ट करना चाह रहे हैं अपने फीमेल डॉग की तो आपको पता होनी चाहिए। पहले हमारे कुछ ओनर्स का पहला सवाल ये होता है जब वो ब्रीडिंग स्टार्ट करते हैं कि हमारी फीमेल जनाब किस एज पे जो है ना हीट में आएगी, पहला हीट किस एज पे शो करेगी। तो वो सब डिपेंड करता है कि आपकी ब्रीड कौन सी है। कुछ स्मॉल ब्रीड्स हैं लाइक शिह त्ज़ू और चिवावा, वो आ जाती हैं जी 6 महीने के राउंड अबाउट हीट में। कुछ बड़ी ब्रीड्स हैं लाइक सेंट बर्नार्ड और ग्रेट डेन, वो 12 से 15 महीनों में भी पहली बारी हीट में आ जाती हैं। ये हो गया। फीमेल साल में 2 बार हीट में आती है 6 महीने के वक्फे से, और ये उसकी हीट रहती है 2 से 3 हफ्ते के दरमियान में। अब आपको कैसे पता लगेगा कि फ़ीमेल हमारी जी हीट में आ गई हुई है? तो उसके कुछ पैरामीटर्स हैं जो आपने फॉलो करने हैं। पहला यही है कि उसके ब्लड विजाइना से फेंकना शुरू कर देती है, जिसको हम स्पोर्टिंग कहते हैं लेमैन लैंग्वेज में। दूसरा ये होता है कि आप कुछ टेस्ट करवा लें प्रोजेस्टेरोन ऐसे या विजाइना साइटोलॉजी पता करने के लिए कि आपकी फीमेल हीट में है या नहीं है। तीसरा, आपने कैसे पता लगेगा कि परफेक्ट टाइम क्या है जी आपकी मेटिंग करवाने के लिए, मतलब डॉग की, ताकि आपके जो फीमेल है वो कंसीव करे और बच्चे दे। इसका ये होता है कि जब स्पोर्टिंग में रेड कलर का ब्लड फेंकती है फीमेल, तो हमारे कुछ ब्रीडर्स पैरामीटर बनाया हुआ है कि जब रेड से पिंक कलर हो जाए उसका ब्लड का, तो फिर आप उस टाइम पे उसको मेटिंग करवा सकते हैं। दूसरा ये होता है कि आप उसकी टेल की बेस के ऊपर जब थोड़ा सा मसाज करते हैं तो फिर वो टेल अपनी थोड़ी सी टिल्ट करती है साइड पे। ये भी एक होता है कि ये टाइम हो गया है जी इसकी मेटिंग का, डॉग को इसके पास ले आए। इसके अलावा वही टेस्ट प्रोजेस्टेरोन ऐसे करवा सकते हैं, आपको एग्जैक्ट टाइम पता लग जाता है कि जी इस दिन आपने मेटिंग करवानी है। विजाइनल साइटोलॉजी करवा सकते हैं, उससे आइडिया हो जाता है कि ये इस टाइम मेटिंग फेज के अंदर है और आपने इसको मेटिंग करवानी है। मेटिंग करवाने के लिए एक स्टैंडर्ड रूल ये है कि आप एक बार ही मेटिंग करवाएं और एक दिन छोड़ के दोबारा मतलब डॉग को मेटिंग मतलब उसको अलाउ करें मेटिंग करने के लिए, ताकि चांसेस ज़्यादा हो जाएं कि वो कंसीव कर गई है। अब एक बड़ी मतलब एजुकेशनल बात ये है कि आपको कौन सी हीट पे मतलब उसको मेट करवाना चाहिए, पहली, दूसरी, तीसरी। मैं जो रिकमेंड करता हूँ वो ये है कि आप जो है ना उसको दूसरी हीट के ऊपर उसको मेट करवाएं। पहली हीट उसकी मिस करें ताकि उसका लीटर साइज, बच्चों का जो साइज है मतलब बच्चों की तादाद है वो ज़्यादा हो सके। ठीक है, आप पहली हीट पे उसको अगर मेट करवा देते हैं तो उसके बच्चेदानी इतनी मेच्योर नहीं हुई होती, तो उसके बच्चे इतने ज़्यादा पैदा नहीं होते और सारी उम्र कम ही पैदा करती रहती है। तो ये कुछ बातें हैं। इसमें आपके कंसर्न की बात ये है कंफर्म करने के लिए कुछ मतलब, तो उसका तरीकाकार ये होता है कि आप जो है ना उसकी जब फीमेल अडल्ट हो जाए, जब आपको पता लगे कि ये इस टाइम में हमारी फीमेल ने हीट में आना है, तो उसमें क्या है कि आप उसको कच्ची जगह से शिफ्ट करके पक्की जगह पे शिफ्ट कर लें कि जब वो स्पोर्टिंग स्टार्ट करे तो आपको पता लगे। अगर आप कच्ची जगह पे उसको बांध के रखेंगे तो वो जो स्पोर्टिंग करेगी वो ब्लड अब्जॉर्ब होता रहता है मट्टी में, तो उसका एग्जैक्ट पता नहीं लगता है कि वो किस टाइम पे उसने स्पोर्टिंग स्टार्ट की। तो आपको वो टाइम एग्जैक्ट पता नहीं लग सकता कि किस टाइम पे आपको उसको मेट करवाना चाहिए। इसके अगली वीडियो में हम लोग कुछ बातें डिस्कस करेंगे, जैसे कि उसकी फीमेल हीट में क्यों नहीं आती, हीट में आई, मेटिंग करवाई, प्रेग्नेंट नहीं हुई, मतलब कुछ ब्रीडिंग के रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम्स हैं, जो बीमारियां हैं वो उनका डिस्कस करेंगे और बताएंगे कि उसका क्या तरीका, आप किस तरह से उन मुश्किलात को या वो मसले किस तरह सॉल्व कर सकते हैं। आप देखने के लिए हमारे चैनल को काइंडली सब्सक्राइब कीजिएगा और ये वीडियो जितनी हो सके शेयर करें आपके दोस्तों में ब्रीडर्स हैं, ताकि उनके लिए फ़ायदा हो उनको। और अगर कोई आपको क्वेश्चंस हैं तो काइंडली कमेंट बॉक्स में अपने क्वेश्चंस करें, हम लोग इंशाल्लाह जल्दी से जल्दी उसका आंसर देने की कोशिश करेंगे। थैंक यू।